हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बनाने जा रही हूँ अजवाइन का झोल। अजवाइन का झोल बनाने के लिए मैंने इंग्रेडिएंट्स ले रखा है। कुछ कलियाँ लहसुन के, एक बड़ा प्याज जो चॉप करके रखा है, 2 चम्मच अजवाइन के, कुछ दाने बादाम के, कुछ दाने काजू के और थोड़ा सा खोपा। और इन सब का मैंने एक फाइन पेस्ट तैयार किया है। मैं अजवाइन का झोल देसी घी में बना रही हूँ। देसी घी के अच्छे से गर्म हो जाने पे मैंने इसमें 1 चम्मच अजवाइन का दाना डाला है। अजवाइन के दाने के अच्छे से ब्राउन हो जाने पे मैंने इसमें जो पेस्ट हमने रेडी करके रखा है वो पेस्ट डाल दिया है। और मैंने इसमें मसाले में आधा चम्मच हल्दी और स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर का यूज़ किया है। मैं इसे अंडे वाला और पनीर वाला दोनों ही बना रही हूँ। देखिए मसाला हमारा अच्छे से पक चुका है। अब मैं मसालों को अच्छे से हिला रही हूँ और मसाले से खूब अच्छी खुशबू आ रही है। ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही बेस्ट होता है। अब मैं इसमें पानी का यूज़ कर रही हूँ। आप पानी अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं, मगर मैं पानी इसमें ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि अजवाइन का झोल ही मेन होता है जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत बेस्ट होता है, हमारी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है और ये सर्दियों के लिए तो बहुत ही बेस्ट होता है। इसे पहले मैंने फुल आंच में अच्छे से बॉईल किया है और बॉईल हो जाने पे मैंने गैस का फ्लेम लो करके मैं इसे 10-12 मिनट तक अच्छे से बॉईल करूँगी। 10-12 मिनट के बाद हमारा अजवाइन का झोल अच्छे से बॉईल हो गया है और अच्छे से पक चुका है। अब मैं इसमें एक बाउल में इसका अंडे वाला बनाऊंगी और एक बाउल में इसका पनीर वाला बनाऊंगी। देखिए ये वाला मैं पनीर वाला बना रही हूँ। इसमें मैंने छोटे छोटे पनीर के पीसेस डाल दिए हैं। ये वेजिटेरियन लोगों के लिए, जो वेज खाते हैं उनके लिए। और बचे हुए झोल में मैं जो हमने अंडे बॉईल करके रखे थे उसका यूज़ कर रही हूँ। देखिए अंडे वाला अजवाइन का झोल भी बन के हमारा बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसे आपको सर्व करके दिखाती हूँ। सर्दियों के लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट है हमारे लिए ये। आप ज़रूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, मेरी रेसिपी कैसी लगी, प्लीज़ कमेंट्स कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।